الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ واتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها أو كما قال عليه الصلاة والسلام آج کے اس پروگرام میں تشریف لائے ہوئے علماء کرام مربیان عظام اور ہزاروں کلومیٹر کے مشکلات اور تکالیف برداشت کر کے دین و ایمان کے خاطر کوسوں دور اسباب و ذرائع سے تہی دامن دین و ایمان سے کوسوں دور سرزمین آسام کے ضلع بھلواڑا کے کرشنا علاقے میں تشریف لائے ہوئے ہمارے یہ مہمانان عظام اور جامعہ ہادہ کے روح روا قائد ملت حضرت مولانا مصطفی علی مدانی دامت برکاتہم آپ کی دعوت پر یہاں تشریف آئے اور اتنی بڑی عظیم الشان پروگرام جو قرآن کریم کے حوالے سے منعقد ہوا ہم جیسے نالائقوں کے لیے انتہائی سعادت کی بات ہے کہ آج اتنی بڑی پروگرام میں اتنے عظیم پروگرام میں شرکت کا موقع نصیب ہوا. عزیز ساتھیوں یہ پروگرام اگرچہ اپنے اسباب و ذرائع سے بہت ہی کم محسوس ہو رہا ہے لیکن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ پروگرام جس عظیم کتاب کی مناسبت سے یہاں پروگرام کا انعقاد کیا گیا اللہ رب العزت کے نزدیک اس کا مقام و مرتبہ ساری کائنات میں اور ساری دنیا کی جتنی قدر و قیمت ہے اس سے کہیں گنا زیادہ اس عظیم چیز کے پروگرام کی عظمت اللہ رب العزت کے نزدیک ہے کیونکہ اس پروگرام کا انعقاد اللہ رب العزت کی کتاب قرآن کریم کے حوالے سے انعقاد کیا جا رہا ہے اور ایک ادارے میں جو جامعہ عربیہ اشرف العلوم کے نام سے موسوم ہے اور ہم جس ادارے میں تشریف لائے جس مدرسے میں جس کو آسان لفظوں میں مدرسے کہا جاتا ہے لیکن حقیقت میں اور اس کے تاریخ میں اگر ہم رو گردنی کرتے ہیں یہ ایک مدرسہ نہیں ہے بلکہ ایک تحریک ہے. یہ تحریک یہ مدرسہ نہیں ہے کہ صرف یہاں تعلیم دی جاتی ہے بلکہ یہ مدرسے ایک تحریک ہے ایک مشن ہے. اب اس کے مجموعے میں آپ جائیں گے تو دیکھیں گے جب یہ ملک انگریز کے قبضے میں تھا ایسی حکومت تھی جس کا سورج غروب نہیں ہوتا تھا جس نے دلی کے مسند پر قابض ہو کر اعلان کیا تھا کہ آج ایسی حکومت ہندوستان پر قابض ہوئی گی جس کا سورج غروب نہیں ہوگا لیکن ان کی آواز سننے کے بعد ایک مرد مجاہد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے فرزند شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے اسی وقت ایک پرچی پر فتوا لکھ کر کے پورے ہندوستان میں مشہور کر دیا کہ ملک کے اندر بسنے والے چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو ہو چاہے بدھ ہو چاہے عیسائی ہو ہر ایک غلام بن چکا ہے. اب ان کے خلاف لڑنا
हर हिंदुस्तानियों के जिम्मे फर्ज है। तो उस वक्त से अंग्रेज के खिलाफ जो जंग छिड़ी थी वो जंग मिला के 1857 में बालाकोट के मैदान में हमारे उलामा इकराम जिसमें हाजी इब्न अब्दुल्ला महाजिर मक्की रहमतुल्लाहि अलैहि, रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाहि अलैहि, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैहि और दारुल देवबंद के बानी मौलाना आसिफ नानवी रहमतुल्लाहि अलैहि, इन हजरात के सरपरस्ती में जो जंग हुई और उसके बाद इनको खातिर खा कामयाबी नहीं मिली, नाकामी हुई। उसके बाद अंग्रेजों ने उलमा इकराम को टारगेट भी लिया और जहां भी दाढ़ी और टोपी देखते इन उलमा इकराम को फांसी के फंदे पर लटका देते। यहां तक के तारीख में आकर देखेंगे तो दिल्ली के लाल किले से लेकर के लाहौर की कोई तरफ ऐसा नहीं कि जिस तरफ पर उलमा इकराम की लाश ना हो। आज भी वहां के तरफ मौजूद है, आज भी वो सरजमीन की गवाही दे रहे हैं, आज भी वहां के दरख्त के गवाही दे रहा है कि मेरे ही शाख पर उलमा इकराम की लाश लटकाई गई। जब यह उलमा इकराम को टारगेट में लेकर के उलमा इकराम को फांसी के फंदे पर लटकाया गया, उलमा इकराम को सूअर की चर्बी में सूअर के खाल में बंद करके चलते हुए आग में डोसा गया, तो उस वक्त जिनके उनके यतीम बच्चे थे जो उलमा इकराम मुल्क की आजादी के लिए अपने जाने को कुर्बान कर दिए, अब उनके यतीम बच्चे उनकी कफालत करने वाले से वालिद थे कोई ना रहे, घर में खाने को नहीं है, तो बच्चे रोड पे आ गए, वो बच्चे भीख मांगने लगे। तो उस वक्त अंग्रेज के अंग्रेज मिशनरी अपना एक काम शुरू किया कि ईसाई मिशनरी को काम में लगा दिया, उन बच्चों को लेकर के ईसाई बनाने लगे, उनको फ्री तालीम देने लगे, उनको फ्री एजुकेशन बनाने लगे और जो बच्चे जिनके वाले इन अंग्रेज के खिलाफ अपने जानों को कुर्बान कर दिए, अब उनके बच्चों को ले लेकर के वो ईसाई तालीम देकर अंग्रेज को वफादार बनाने लगे। उस वक्त हमारे उलमा इकराम के होश आए, हजरत मौलाना कासिम नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने देखा कि जो बच्चे जिनके वालिद एक मुल्क के लिए कुर्बान हो गए, अपने जानों को कुर्बान कर दिए, इनके बच्चे अंग्रेज को वफादार बन रहे। तो उस वक्त मौलाना कासिम नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह ने मिशन शुरू किया कि हम भी फ्री तालीम देंगे, हम उनको पीर खाना देंगे, हम उनको मुफ्त तालीम देंगे, मुफ्त खाना देंगे और उनको मुफ्त कपड़े देंगे, सब कुछ मुफ्त होगा। अंग्रेज ने ऐलान किया था इनका लिबास हिंदुस्तानी होगा लेकिन इनका ज़हन दिमाग की वजह से होगा, हमारे उलमा इकराम ने नारा बुलंद किया कि इनकी लिबास इस्लामी होगा, इनको ज़हन और दिमाग इस्लामी होगा, इनका सब कुछ हम इस्लामी बनाएंगे और ये हिंदुस्तानी होंगे। उस वक्त 1866 में दारुल देवबंद जो पहला मदरसा है दारुल देवबंद की बुनियाद रखी गई, और दारुल देवबंद एक मदरसा नहीं है, इसी वजह से कहा जाता है कि दारुल देवबंद एक मदरसा नहीं है, दारुल देवबंद एक मिशन है। दारुल देवबंद एक हदफ है, एक मकसद है, कोई मदरसा नहीं है कि वहां से मुल्क में पैदा किया जा रहा है, वहां से मुल्ले पैदा किए जा रहे हैं, नहीं, वहां से कायदीन पैदा किए जाते हैं, वहां से लीडर पैदा बनाया जाता है। तो उस वक्त 1866 में जब दारुल देवबंद की बुनियाद रखी और दारुल देवबंद के पढ़ने वाले सबसे पहला शागिर्द जो पहला तालिब इल्म था वो महमूदुल हसन है और पढ़ाने वाले भी महमूद है, पढ़ाने वाले मुल्ला महमूद है और पढ़ने वाले महमूद है, लेकिन बाद में जो महमूद थे वो शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह, जो शेख उल हिंद बने, और ये दारुल देवबंद की इब्तिदा है। और हजरत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह बाद में जाकर के हिंदुस्तान के जंग आजादी के एक लीडर
और ये कायम बन करके तैयार हुए और उन्होंने तहरीक रेशमी रुमाल शुरू किया। जो सब जानते हैं तहरीक रेशमी रुमाल वो दारुल देवबंद से पैदा हुए। उनका एक वाकया बताता हूँ आप लोगों को। हजरत शेख उलीद रहमतुल्लाह अलैह अपनी सारी जिंदगी मुल्क आजादी के लिए कुर्बान कर दिए। वो दारुल देवबंद में दीन पढ़ाते थे तो रात में अंग्रेज के खिलाफ कोई मिशन तैयार करते थे कि इनके खिलाफ कैसे जंग की जाए। और हजरत शेख उलीद रहमतुल्लाह अलैह अपनी सारी जिंदगी इसी तरह कपा दिए। तो किसी ने पूछा कि हजरत आप बड़े आलिम कैसे कहे जाएंगे, आपको बड़े उलामा में कैसे शुमार किया जाएगा, क्योंकि आपने तो कोई किताबें लिखी। बड़े आलिम उसको कहते जो कई किताबें लिख दे, कई किताबें तस्दीक कर दे। आज तक आपने कोई किताब नहीं लिखी, आपको बड़ा आलिम कैसे कहा जाएगा। तो हजरत शेख उलीद रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया कि मैंने तो कोई खास कोई किताब नहीं लिखी, लेकिन मैंने हुसैन अहमद मदनी को तैयार किया है जो तसव्वुफ के मैदान के शख्स सवार है। मैंने उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह को तैयार किया है जो मुल्क की आजादी के लिए एक लीडर बनकर तैयार हुए। और इसी तरह मैंने इलियास रहमतुल्लाह अलैह को तैयार किया है जो तबलीग के बानी है और पूरी उम्मत मुस्लिमा को इस तबलीग से जोड़ करके दीन के रास्ते में लाने वाले माने इलियास रहमतुल्लाह अलैह को तैयार किया। मैंने तीन फर्द को तैयार किया, मैंने कोई किताब नहीं लिखी, लेकिन मेरे ये तीन फर्द और एक शेखुल इस्लाम माना शफी अहमद उस्मानी को मैंने तैयार किया है जो हजारों किताबों के मुसन्निफ है। मैंने ये चार फर्द तैयार किया है, इसीलिए कहते हैं कुल फर्द इन जो हिम्मत इनकी अपनी उम्मा। अल्लामा नदवी रहमतुल्लाह अलैह आलिमिया नदवी रहमतुल्लाह अलैह की शान में अरब के वो आलिम ने कहा था कुल फर्द इन जो हिम्मत इनकी अपनी उम्मा। अगर उम्मत का एक फर्द हिम्मत करके खड़ा हो जाए तो सारी उम्मत को जगा सकता है। तो ये एक आदमी जुमला है, छोटा सा जुमला है, लेकिन इस जुमले के अंदर अगर गौर करेंगे तो हम 1400 साल पहले अगर चले जाए तो मक्की के सर जमीन पर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक फर्द बाहिम्मत हिम्मत लेके खड़े हुए पूरे अरब को जिंदा कर दिया। इसी तरह हिंदुस्तान में हजरत शेख कासिम नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह पूरे हिम्मत से खड़े हुए तो पूरे हिंदुस्तान के पूरे दुनिया के अंदर दारुल देवबंद के शाम कायम है। और पूरी दुनिया की किसी कोने में आप चले जाए तो दारुल देवबंद की नस्बत रखने वाले कोई आलिम आपको जरूर मिलेगा। तो ये है मदरसे का मकसद। लोग कहते हैं मदरसे में पढ़ा के क्या होगा, मदरसे क्या तालीम देते हैं, डॉक्टर नहीं बनते, इंजीनियर नहीं बनते, डॉक्टर मदरसे में तो मुल्ला मौलवी तैयार होते हैं। याद रखिए कि मदरसे का जो मकसद है वो मकसद दुनिया का नहीं है। मदरसे का मकसद है कि अपना अंदर अपना ईमान कैसे ताजा रखा जाए, जिंदा रखा जाए। आप दीन सीखिए, दीन सीखने के बाद दुनिया सीख लीजिए, कोई मना नहीं करता। अब पहला है दीन आपका, अपने अंदर दीन मजबूत होना चाहिए। अगर आपके अंदर दीन नहीं है तो आपको दुनिया भी सही से नहीं आएगा। एक डॉक्टर है, डॉक्टर तो बन गया लेकिन उसके अंदर दीन नहीं है तो पूरे कौम को लूटेगा वो। कोई एडवोकेट बन गया उसके अंदर दीन नहीं है तो गरीब के दीन किसी को नहीं देखेगा, सबको लूटेगा। कोई इंजीनियर बन गया उसके अंदर दीन नहीं है लेकिन वो पूरे कौम को लूटेगा। कोई जज बन गया उसके अंदर दीन नहीं है तो इंसाफ के साथ फैसला नहीं करेगा। इसी के सबसे पहला है दीन अपना। अगर दीन है तो सब कुछ है, दीन नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इंसान की कदर तब होती है जब उसके अंदर दीन हो। लिहाजा मदरसे में जो पढ़ाया जाता है मदरसे में उसके दीन को पढ़ाया जाता है। मदरसे का मकसद नहीं है तो दुनिया को पढ़ाए, लेकिन फिर भी मदरसे वालों ने दुनिया को भी पढ़ाया है। आप देखिए आप वाकया को उठा के देखिए, अब हिस्ट्री को उठा करके देखिए मदरसे ने दुनिया के लिए कितनी खिदमत की है। उसको भी अगर मिसाल दिया जाए जामे अकल को आप उठा लीजिए। जामे अकल को तो जो हर कोई जानता है कि वहां से पढ़ने वाले वहां आपके इंजीनियरिंग कॉलेज भी है, वहां आपके डॉक्टर मेडिकल कॉलेज भी है, वहां आपको सब कुछ मिलेगा। आपको
लेकिन एक पर मौलाना गुलाम मोहम्मद उस्तानी भी एक पर्दे पर हिम्मत लेके खड़े हुए, हजारों डॉक्टर पैदा कर दिए, मौलाना गुलाम मोहम्मद उस्तानी भी हजारों इंजीनियर पैदा कर दिए। एक आलिम है, खुद डॉक्टर नहीं है, खुद इंजीनियर नहीं है। इसी तरह मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब को ले लीजिए, खालिद एक आलिम है लेकिन उन्होंने हजारों डॉक्टर पैदा किए, हजारों इंजीनियर पैदा किया। आप पॉलिटिक्स को छोड़िए, पॉलिटिक्स को छोड़ करके मौलाना बदरुद्दीन आजमल साहब को देख लीजिए, सिर्फ एक आलिम है लेकिन उन्होंने आपका आसाम में जो खिदमत की है, आईपीएस ऑफिसर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कितने बच्चे, गरीब बच्चे उनके स्कूल से पढ़ के आ रहे हैं। ये पढ़ते पाई मत हिम्मत लेके खड़ो। इसीलिए हम अपने बच्चों को जब मदरसे में देते हैं तो मदरसे में क्या होता है, बहुत से ऐसे बच्चे मैं देखता हूँ कि स्कूल में पढ़ने के बिल्कुल कमजोर है लेकिन मदरसे में आता है, जब पुराने करीम पढ़ता है वो, अल्लाह तबारक तआला की रहमत उसके ऊपर होती है और उस रहमत से उसका जहन खुल जाता है। और जो बच्चे स्कूल में पढ़ नहीं पाते थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत इतनी होती है कि उसका जहन खुल जाता है कुरान करीम की बदौलत, वो कुरान करीम के बरकत से उसका जहन खुलता है, फिर वो पढ़ने लगता है। ऐसे बहुत से बच्चे हमारे मिसालों में हमारे नजरों के सामने है। इसीलिए आप बच्चों को हाफिज बनाइए, बनाने के बाद स्कूल में देखिए, स्कूल के 100 बच्चे जितने भी होंगे सब चाचा पढ़ने वाला हाफिज कुरान होगा। आप अपने बच्चों को बुनियादी तालीम, दीन की तालीम दीजिए। अगर दीन की तालीम नहीं देंगे तो याद रखिए यही बच्चे मुस्तकबिल में जाकर के आपके लिए लानत का जरिया बनेगा। इसीलिए हर किसी को दीन की तालीम ज़रूरत है। ये मदरसे सोचते उलामा इकराम आपकी खिदमत में जाते हैं, सरकार को दे दे किसी का पढ़ ले ले, किसी क्यों बार बार चलने के लिए आते हैं। याद रखिए हजरत मौलाना आजाद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के ग्रेजुएशन है जमीयत का, उस वक्त कांग्रेस की हुकूमत थी, उस वक्त कहा था कि हर मदरसे को सालाना इतने करोड़ रुपया दिया जाएगा, लिहाजा मौलवी को चंदा करने की जरूरत नहीं है। लेकिन उस वक्त उसी जमाने में अगर दारुल देवबंद के मिशन पर चलेंगे तो इंशाल्लाह इसको कोई बंद नहीं कर सकता। तबलीगी जमात को किसी का फंड नहीं लेते, अपने पैसे से जा रहे, और मदारिस इस्लामिया भी कौम के एक एक रुपया जा जाकर के घरों से लेकर के एक एक रुपये से मदरसे चल रहे हैं, किसी के मरहूने में दर्द नहीं है। इसीलिए दारुल देवबंद के उसूल हस्तकार देखेंगे, उसमें लिखा हुआ है कि किसी एक साहिब सरबत के पैसे से कोई मदरसे के ऊपर भरोसा ना करे, वरना अल्लाह के इखलास का दरवाजा उसके लिए बंद हो जाए। इसीलिए आप लोग मदरसे से जुड़िए, जो आम आदमी है, आम लोग है, तो मदरसे से जुड़े, उलामा से दूर। आज सबसे बड़ा जो दुश्मनान इस्लाम का ये है कि उलामा से काट दिया जाए। जब आवाम को उलामा से काट दिया जाएगा तो आवाम को गुमराह करने के लिए सबसे आसान तरीका यही है कि आवाम को उलामा से मुतनफ़िर कर दो, उलामा से काट दो। और आज यही होता चला आ रहा है हमारे साथियों में भी, चाहे तबलीगी जमात में हो, कुछ ऐसे लोग जो उलामा के खिलाफ बोल रहे हैं, उलामा से काटने की कोशिश कर रहे, तबलीगी जमात को उलामा से दूर कर रहे, कि उलामा को क्या पता। याद रखो तबलीगी जमात जब तक दारुल देवबंद के मिशन से जुड़े हुए हैं, उनका तार दारुल देवबंद से जुड़ा हुआ है, तब तक सही रास्ते पर चलेंगे। और अगर दारुल देवबंद उनका रास्ता खत्म हो गया तो याद रखिए वो सही रास्ते पर चल नहीं सकता, क्योंकि मैंने शुरू में बताया था हजरत शेख उल इस्लाम रहमतुल्लाह ने चार फट को पैदा किया है, चार फट में किया रहमतुल्लाह ने। इसीलिए उनका रास्ता, उनका रब दारुल देवबंद से होना चाहिए। और तबलीगी जमात का कोई भी फर्द हो, कोई भी अगर उनका रब उनकी बातों से लगे कि दारुल देवबंद की उनकी मुखालिफत कर रहे, तो याद रखिए कि उनका रास्ता सही नहीं। कोई मदरसा है दारुल देवबंद की मुखालिफत करता है, आप उनको रिजेक्ट कर दीजिए, वो दारुल देवबंद सही रास्ते पर नहीं है। कोई मालिबत के लाइन में है, वो दारुल देवबंद की मुखालिफत करता है, तो याद रखिए वो दारुल देवबंद की मुखालिफत करता है तो सही रास्ते पे नहीं है। हमारे लिए एक ही हथियार है वो दारुल देवबंद,
कौन दारुण देवन को फॉलो करता है, कौन दारुण देवन को फॉलो नहीं करता है। जो दारुण देवन को फॉलो करता है याद रखे उनको भी आप फॉलो कीजिए। अब जो दारुण देवन को फॉलो नहीं करता आप उनको फॉलो मत कीजिए। यही एक रास्ता है। क्यों? मन सज्जा सुज्जा पिना सारी दुनिया में आप देखिए सीधा रास्ते पर चलने वाले एक ही रास्ता हमारा ये है कि दारुण देवन। दारुण देवन के तरीके से आप जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच सकते हैं। क्योंकि जितने भी हदीस जो भी हदीस आप सुनते हैं उसका रास्ता अगर आप देखेंगे सनद देखेंगे दारुण देवन से होता हुआ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है। इसीलिए आप मदरसे से जुड़िए, मदरसे से अपना ताल्लुक मजबूत कीजिए, उलमाए किराम के साथ जुड़िए। उलमाए किराम हमारे लिए भी जरूरी है कि हम आवाम से अपना ताल्लुक जोड़े, ताल्लुक मजबूत करें। आज हमारे दरमियान एक खला पैदा हो गया है। जो ये खला है ये बहुत बड़ी हलाकत का जरिया है, इसी में गुमराही घुसे। अगर ये खला खत्म हो गया तो गुमराही भी खत्म हो जाएगी। एक दूसरे से मशवरा करके कोई काम शुरू की तो बात लंबी हो गई। अल्लाह तबारक तआला हम सबको सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक दे।